पहली इफ़ेक्टिव रेमेडीज़ वो है हल्दी और शहद की, जो आपके घर में आराम से मिल जाती है। सबसे पहला रेमेडी है हल्दी शहद का नेचुरल एंटीबायोटिक शॉट। 1 चम्मच शहद, 1/4 चम्मच हल्दी और थोड़ा गुनगुना पानी, इसको अच्छे से मिक्स करके सुबह और सोने से पहले लें। हल्दी आपके इन्फेक्शन को रोकेगी और शहद गले को कोट करके गले के इरिटेशन को कम करेगा। दूसरी इफ़ेक्टिव रेमेडीज़ है